एग्जॉस्ट लगने के बाद इतना तगड़ा साउंड आएगा भाई, कौन सा एग्जॉस्ट पसंद करोगे? रेड रूट शुरू हो गया या फिर एक ऐसे भाई एंड कर दिया भाई आप अब यार एक बात है ना, आप पब्लिक इसको इतना नोटिस करती है एग्जॉस्ट लगने के बाद फिर क्या देखेंगे भाई? फिर तो मत पहल का मचा देगी भाई। ये अगर जबरदस्ती ना देखे तो भी देखेंगे।